तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मोबाइल में आवाज नहीं आ रहा है तो उसको ठीक कैसे करते हैं। यानी कि अगर आपके मोबाइल में साउंड का प्रॉब्लम है, साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, तो दोस्तों घबराने की जरूरत नहीं। सिर्फ 1 मिनट के अंदर आप इसको ठीक कर सकते हो। क्योंकि कई बार क्या होता है, हम अपनी सेटिंग में कुछ ऐसी सेटिंग को छेड़छाड़ देते हैं और बंद कर देते हैं। इसकी वजह से मोबाइल में साउंड का प्रॉब्लम आ जाता है और मोबाइल से आवाज नहीं आता है। तो इसको ठीक करने का एक तरीका है। सबसे पहले आप अपने मोबाइल में सेटिंग ऐप को कर लीजिए ओपन। ठीक है, सेटिंग ऐप को जैसे ही आप ओपन करोगे आपके पास इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन, ये वाला देख लीजिए। ठीक है, तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन को ओपन करना है। अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे साइलेंट मोड पे हमने करके रखा है साउंड मोड को। ठीक है, तो आपको क्या करना है, साउंड मोड को क्लिक करना है और ऊपर रिंगिंग पर क्लिक करना है, इस पर। ठीक है, इस पर क्लिक कर लेना। अब यहीं पे भी एक दिक्कत है, ये वाला जो रिंगिंग का ऑप्शन है ये पूरा यहाँ तक है और ये मीडिया वाला ये यहाँ पे 0 है। तो इसको क्या करना है, 0 है तो इसको इस तरीके से बढ़ा लेना है। ठीक, इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे बढ़ा लेना है और यहाँ पे नोटिफिकेशन का भी आपको इस तरीके से बढ़ा लेना है। यानी कि ये जो पूरा है इसको पूरा का पूरा बढ़ा लेना है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है हमारे पास, वो भी आपको ध्यान देना है। ठीक है, ये सारा डिटेल होने के बाद आपको यहाँ पे डो नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपके पास ये ऑन है, देख लीजिए, तो ऑन है तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। ये जब हम ऑन करके रखते हैं तो ऊपर एक आइकन नजर आता है। ठीक है, अगर आपका ये ऑन है तो आपको तुरंत इसको बंद करना होगा। ठीक है, ये कुछ सेटिंग्स है जिनको आपको चालू करके रखना है, इस तरीके का प्रॉब्लम आपका ठीक हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे वाइब्रेशन एंड रिंगिंग को भी आप ऑन कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, इस तरह का प्रॉब्लम होगा आपके पास तो ये सेटिंग ऑन कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको पता चल गया होगा कि मोबाइल साउंड प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं। अगर आपके मोबाइल में आवाज नहीं आ रहा है तो इसको आप ठीक कैसे कर सकते हो। हे सेटिंग करके देखिए, आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। हम मिलेंगे दोस्तों नई टेक्नोलॉजी के वीडियो के साथ।